अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। मुझे उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में आपके लिए बहुत ही कारआमद टोटके मैं लेके आई हूँ, आपकी खिदमत में पेश करती हूँ एक एक करके। अगर आपके बाल बहुत जल्दी सफ़ेद हो रहे हैं तो आप ये टोटका आजमाएं। रोज़ाना टमाटर का रस निकालना है, उसे किसी अच्छे से हेयर ऑयल में आपने मिक्स करना है। जितना ऑयल आपने यूज़ करना है उतना ही आपने टमाटर का रस मिक्स करके बालों में लगाना है। इससे कुछ ही दिनों में आपके बाल काले नज़र आने लगेंगे। नंबर 2, अगर आप हाथों और पाँव को हमेशा जवान, खूबसूरत, नरम और मुलायम रखना चाहते हैं तो आप ये टोटका आजमाएं। रोज़ाना टूथपेस्ट को अपने हाथों पर लगाएं या टूथपेस्ट से अपने हाथों को वॉश करें। इससे आपके हाथ नरम और मुलायम और हमेशा जवान रहेंगे। दांतों को चमकदार करने का तेज़ और नया टोटका। टमाटर पर टूथपेस्ट लगाकर दांतों पर मलें, इससे पेस्ट की ताकत बढ़ जाएगी और आपके दांत चमकदार, साफ सुथरे और शाइनी नज़र आएंगे। अगर आपके जिस्म पर मस्सों का मसला है तो पिघली हुई मोमबत्ती का जो मिक्सचर या पानी सा होता है वो आप लगाएं। इससे आपके मस्से बिल्कुल ख़त्म होना शुरू हो जाएंगे कुछ ही दिनों में। अगर आप अपने बालों को लंबा, घना और काला रखना चाहते हैं तो आप ये देसी टोटका आजमाएं। नहाने से थोड़ी देर पहले आपने प्याज का रस निकाल के रख लेना है। उसको टूथपेस्ट में मिक्सर बनाना है आपने रस को, और फिर बालों में अप्लाई करना है। आधा घंटा लगा रहना देना है, फिर वॉश कर लेना है। इससे आपके बाल चमकदार हो जाएंगे। अगर आप अपने होंठों को नरम, मुलायम और गुलाबी बनाना चाहते हैं तो ये देसी टोटका आजमाएं। एक नींबू को आपने दरमियान में से काट लेना है। आधे नींबू को आपने होंठों पर थोड़ी देर के लिए मलना है। ये अमल आपने रोज़ाना करना है। ऐसे कुछ ही दिनों में आपके होंठ नरम, मुलायम और गुलाबी हो जाएंगे और हमेशा के लिए रहेंगे। अगर तो आप अपने बगलों के बालों से परेशान हैं तो आप ये देसी टोटका आजमाएं। आपने टूथपेस्ट को किसी भी हेयर रिमूविंग लोशन में मिक्स करके बालों पर लगाना है। इससे ये आपका मसला बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। कुछ दिनों में आपके सारे बाल ऐसा ऐसा गायब हो जाएंगे। मज़ीद अच्छी वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको डेली मिलेंगी तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। जज़ाक